डॉक्टर साहब इनका खांसी तो पता नहीं। अरे वहाँ कहाँ चले गए भाई? नीचे उतरो, नीचे उतरो। अरे यार पप्पा तू का करा था? कम से कम दवाइया तो सही से करावे दियो। आगे पप्पा। अरे वहाँ कहाँ? अरे यार हमारे पीछे कहाँ से आई? अरे तू यहाँ आओ, यहाँ आओ। कसिया नहीं से कोई पाई का। अरे तो कम से कम है तो शांत रहा करो। आया है यार। अरे अंदर लगा दूसरे। कौन सा खांसी है भाई? इनका खुजली खांसी है। इधर आओ, इधर आओ, बाहर निकलो। उधर से निकलो। अरे का बताई बप्पा यार। आओ आओ आओ। का बताई यार ये तबाह कर देते हैं यार। बैठो बैठो, खांसी हो ना, खांसी हो ना, एकदम से चुपान रहा। अरे यार इनका खांसी देख के लग रहा है, ऐसा लग रहा है मुंह से फेफड़ा बाहर आ जाएगा। एक काम करो, इनको प्राइवेट वार्ड में लेके चलो, वहाँ पूरा चेकअप करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब। अरे पापा उतरो यार। अरे ऊपर आ, कहाँ चढ़ गए हो यार? जैसे बहुरान हो तू। खसिया होएगा। खसिया नहीं, चलो ऊपर चलो, ऊपर चलो, चलो ऊपर। चलो पापा चलो। यहाँ लेटाओ, यहाँ। अंदर आओ, घुसरो। हाँ लेट जाओ, लेट जाओ, लेट जाओ। बड़ी हाँ हाँ पकड़े। अरे यार तुम इधर आओ। अरे यार, अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? उनका पीछे का पड़ा हो। अरे यार कहाँ से आई गई खसिया यार? हमने आवत है। अरे भाई मेरी पेशेंट है भाई, क्यों नहीं समझ रहे यार? माफ कर दी। बैठो बैठो तो बताइए। आपको बैठो, आपको बैठो। एकदम से यार का बहुरान है एकदम से। अस्पताल में ना कि खुदा की खांसी बना लीजिए, एकदम दिमाग खराब करके रखो। ये आफत है पूरा यार, ये पूरा आफत का पुड़िया है। डॉक्टर साहब बाहर निकालो, हम आने दो। माफ कह दे बहनी। बाहर निकालो। लेटो लेटो। लेटो यार तुम यार। ये यार, डॉक्टर साहब पकड़ को कि ना पकड़ को, एकदम पागल। अरे हम डॉक्टर हैं भाई, हम डॉक्टर हैं, मत परेशान करो। खसिया परेशान की है। अरे तो तुम डॉक्टर बन जाओगे। यार कौन है? कहाँ निकालो? छोड़ो छोड़ो छोड़ो। कहाँ गए बप्पा? अरे यार उसको भी लेके गायब हो गया भाई, मेरी मरीज है यार। नीचे चलो, नीचे चलो डॉक्टर साहब। कहाँ है? नहीं बुढ़ा कहाँ रहा था? बार अरे वो कार पे है यार। पापा तू का बहुरान है यार। नहीं ले भाई भाई उड़ा था। मेरा हॉस्पिटल बर्बाद। अरे यार भाग जा पप्पा। अरे यार वहाँ कहाँ करा? अरे यार पप्पा उतारो यार। तू इन्हें लेके कहाँ कहाँ भाग जा? बुढ़ा इधर पे कहाँ लेके जाते हैं हम लोग? अरे पप्पा उतार रहे हैं बुढ़वा। नर्स, हाँ जी। बाहर मंजू नाम से पेशेंट है, उनको फटाफट से डिलीवरी रूम में ले चलो। ओके डॉक्टर। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। दीदी मुझे वॉशरूम जाना है। ठीक है चलो। भाई बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है, डॉक्टर से पूछ कितना टाइम लगेगा? ठीक है भाई, मैं अभी बात करके आता हूँ। भाई मंजू नाम से पेशेंट कौन है यहाँ? मैं हूँ डॉक्टर। आप? एक मिनट सर, मैं अभी आई। डॉक्टर सच में उनकी डिलीवरी है? हाँ। है? डॉक्टर पक्का होने की है ना? क्यों नहीं हो सकती? नहीं नहीं हो सकती है ना, 2026 लग गया, कुछ भी हो सकता है। तुम फटाफट से डिलीवरी रूम में लेके चलो। ओके और हाँ, डिलीवरी नॉर्मल करवानी है। ओके डॉक्टर। सर जल्दी से इन्हें रूम में लेके चलिए। हेलो डॉक्टर, पेशेंट की हालत ज्यादा खराब हो रही है। अच्छा तुम फटाफट से इन्हें इंजेक्शन दो, मैं भी आया। ओके डॉक्टर ओके। अरे मंजू जी आप यहाँ? तो डिलीवरी रूम में कौन है? मंजू जी चाहे कुछ आ जाए, आपकी भी नॉर्मल डिलीवरी मैं करके रहूंगी। लेकिन डॉक्टर साहब मेरे तो गैस थी। मंजू जी अमेरिका क्या कहता था? आज हम कहते तू क्या? मजा आ
क्या बात चाचा जी, आपकी बात तो बड़े दिनों बाद आए। अब क्या करे बहू रानी, ये ऑफिस चला जाता है, आज इसकी छुट्टी थी तो ये गाड़ी से ले आया, वरना माँ जी से इस उम्र में बस में चढ़ा उतरा नहीं जाता। चाचा जी बुढ़ापा तो आप में भी नजर आता है। हम में और बुढ़ापा, अरे अभी तो हम जवान हैं। बस पापा जी बैठ जाओ, वरना ये जवानी मुझे कच्चे में धोनी पड़ जाएगी। हाँ। वैसे बहू रानी शहर आ गई हो पर संस्कार अभी नहीं भूली। शर्म और लाज तो औरत का गहना होता है चाचा जी। बात तो सही है। मम्मी जी, अब देख तू। मम्मी जी, आपके दूसरे पति का फोन आया है। अरे साफ साफ बोल, क्या कह रही है? मम्मी जी, आपके दूसरे पति का फोन आया है। बहू, तेरा कहने का मतलब क्या है? मतलब कि मम्मी जी, आपके दूसरे पति और मेरे दूसरे ससुर जी का फोन आया है, देखो। शर्म लाज कहना। चाची जी ने इसमें से कुछ नहीं पहना। मम्मी जी, आप बड़े छुपे रुस्तम निकले, किसी को बताया भी नहीं। नालायक औलाद, बाप तो वही है, नंबर दूसरा है। इसको क्या देखना पड़ रहा है? एक्सक्यूज मी, हाँ जी, 2 होली गोली देना, 200 वाली चॉकलेट दे दो, और एक ही ब्रेड का पैकेट दे दो। कितने हुए? 500 रुपए। ठीक है। मेरा पर्स कहाँ? वो मेरा पर्स लगता है कहीं गिर गया, मैं कल दे दूं इसके पैसे? नहीं जी, हमारे यहाँ उधार नहीं चलती। आप ऐसा करो, पैसे ले आना कल और सामान ले जाना। अरे भैया कोई बात नहीं, इनके पैसे मैं दे दूंगा। थैंक यू भैया। कोई बात नहीं, ऐसी हेल्प तो मैं करता ही रहता हूँ। सो स्वीट, थैंक यू सो मच। बहुत तेज हो रहा है। कितने हुए भैया? 500 रुपए। अब देख तू। अब देख तू। भाई 500 रुपए। लेकिन एक सेकंड, ये क्या है? रुको जरा, सबर करो। तू तो गया बेटे। अब देख तू। अब देख तू। अब तू गया बेटा। तुम ऐसा करो, उतर के तुम्हारे भाइयों के साथ चले जाओ। मुझे नहीं लगता तुम्हारे भाई हमें एक साथ जीने देंगे। मैं ऐसे बीच रास्ते में छोड़ने के लिए नहीं भागी थी तुम्हारे साथ। मैं मेरे भाइयों को कह दूंगी कि इसमें इनका कोई रोल नहीं है, मैं मेरी मर्जी से भागी हूँ। आओ तुम। चलो। भैया, इसमें इनका कोई रोल नहीं है, मैं अपनी मर्जी से भागी थी। अच्छा। भैया, मेरा कोई रोल नहीं है, इसने मुझे धोखे से भगाया। हेलो हेलो मम्मी। हाँ बिट्टू। मम्मी, ये कह रहे हैं बाजरे की रोटी बना दे, पर मैंने तो कभी गेहूं की नहीं बनाई, तो बाजरे की कैसे बनाऊं? ना बेटा, इनको भी कह दे, मेरे तो नेल्स खराब हो जाएंगे। मम्मी प्लीज बता दो ना। प्लीज बता दो ना, जैसे मैं बता रही हूँ वैसे करती जा। ठीक है मम्मी। अभी मजा आएगा ना। सबसे पहले आटे को बर्तन में ले ले। हाँ हाँ, ले लिया मम्मी। अब इसमें से थोड़ा सा आटा लगा ले। हाँ, इसमें साथ साथ आटा लगेगा और साथ साथ रोटियां बनेगी। कैसे लगाऊं? तेरे मुंह पे लगा ले। निकम्मी औलाद को पहले जब केक सिखाती थी। ठीक है मम्मी, लगा लिया। अभी ये देख, आटा ज्यादा ना गीला और ना सूखा हो। मम्मी सूखा सूखा ही लग रहा है, तो इसमें थोड़ा पानी मिला के थोड़ा सा गीला कर ले। ठीक है मम्मी। हाथों से अच्छे से मिला लियो। हाँ। वाह दीदी। लग गया आटा? हाँ मम्मी, हो गया। अब इस आटे की गोलियां बना ले। गोलियां? वो कैसे? तेरी माँ की टांग ऐसे कर, जो रोटी खाने बैठा है उसका मत दीवार में सिर। मम्मी, ना रहेगी बांस और ना बजेगी बांसुरी। तूने यहाँ तो मेरी बेइज्जती करा रखी थी, अब ससुराल में जाके तुमने औलाद को पहले ही समझाती थी, कुछ सीख ले। उस आटे को हाथ में गोल गोल मसल के गोलियां बना ले। अच्छा। अब देख तू। अब देख तू। बहू जी मम्मी जी। बेटा ये क्या है? ये मम्मी जी, उनके लिए बाजरे की रोटी बना रही हूँ। ऐसे? हाँ मम्मी जी, मेरे मायके में तो मेरे हाथ की बाजरे की रोटी खा के सब उंगलियां चाटते रहते थे। आपके लिए भी बनाऊं?
ये अपने पास रखो, तुम्हें कभी भी इसकी जरूरत पड़ सकती है। अरे लेकिन मुझे इसकी क्या जरूरत पड़ेगी? अरे मालकिन मेरे फोन में रिचार्ज करा दो। अब तुझे रिचार्ज भी हम ही करके दे, तू ही मुँह लगा के रखी है। अबे कर देना रिचार्ज। ठीक है। रुको जरा। आई लव यू मालिक। अभी सुनते हो? खत्म। तू वापस कब आ रहे हो? बस एक और मिशन है, खत्म करके आता हूँ। तो अपनी शादी का जोड़ा संभाल के रखियो। तेरे लिए शेरवानी भी? हाँ बिल्कुल। पुलवामा में सीआरपीएफ कैंप पर बड़ा आतंकवादी हमला, एक अफसर समेत 5 जवान शहीद, 2 आतंकवादी ढेर। है गुजरने वाली हवा बता, मेरा इतना काम करेगी क्या? मुझे छोड़ के जो चला गया उसे ढूंढ लाऊं। कोई रहे गुजर या कोई गली, मुझे आज तक तो नहीं मिली जो मिटा सके ये फासला, जो मिटा सके ये फासला।